الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. یہ سورة الفرقان کی 10 نمبر کی آیت کریمہ ہے. اللہ تعالیٰ کے پاک ارشاد کا خلاصہ ہے. بڑی شان ہے اس اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو ان کافروں کے اس کہنے سے بھی بہتر تمہارے لیے بہت سارے باغات دے دے جن کے نیچے نہریں بہتی ہو, اور وہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے بہت سارے محل بھی بنا دے وے. یہ دراصل کافروں کے ایک سوال کا جواب تھا. مکہ کے عرب کے کافروں نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یوں کہا, اگر یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہوتے تو ان کے پاس بہت دولت ہوتی, بہت خزانے ہوتے, بہت پراپرٹی اور جائیداد ہوتی, بہت باڑیاں اور باغات ہوتے, ان کو کمانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی, انکم کے سورسز, آمدنی کے ذرائع, آوک کے سادھن بہت زیادہ ہوتے. اللہ نے اس آیت میں جواب دیا, ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں, ہم اپنے رسولوں کو دولت کے خزانے دے, اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دولت کے خزانے دے دے وے, بلکہ بڑی بڑی حکومت دے دے وے, بڑے بڑے ملک دے دے وے, جیسے کہ ہم نے پہلے زمانے میں حضرت داؤد علیہ السلام کو بڑی حکومت دی, ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بڑی حکومت عطا فرمائی, پوری دنیا کے اندر بے مثال حکومت عطا فرمائی, اور دنیا کو ہم نے دکھا دیا تھا اللہ کی قدرت. اللہ اپنے نبیوں کو بڑی سے بڑی حکومت دے سکتے ہیں, لیکن خود نبی لوگوں کی چاہت یہ ہوتی ہے کہ دنیا کا مال, دنیا کی دولت, دنیا کی حکومت سے وہ لوگ الگ رہے. خود ہمارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ کو یہی پسند تھا کہ عام غریب مسلمان کی طرح رہے, عام غریب مسلمان جیسے حالات میں رہے, اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی کو پسند فرمایا. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے رب نے مجھ کو فرمایا, میرے اللہ نے مجھے فرمایا کہ میں آپ کے لیے پورے بتہائے مکہ, مکہ اور اس کے پہاڑوں کو سونا بنا دیتا ہوں.
तो मैंने अर्ज़ किया, नहीं मेरे रब, मेरे अल्लाह, नहीं, मुझे तो ये पसंद है एक रोज़ पेट भर कर खाना मिले, यानी जिस पर अल्लाह का शुक्र अदा करूं, और एक दिन भूखा रहूं, यानी उस पर सब्र करूं। अल्लाह अल्लाह, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो मक्का के पहाड़ उनके लिए सोने के बना दिए जाते, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीब फकीर रहना पसंद फरमाया। एक हदीस में आता है, माँ आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा नकल करती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं चाहता तो सोने के पहाड़ मेरे साथ फिरते। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी अल्लाह ने आपको अजीब अजीब ऑफर अता फरमाई, लेकिन हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इख्तियार से गरीब रहे। आपने फकीरी को पसंद फरमाया। अल्लाह के नेक बंदे आकर के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत हदीये देते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको सदका कर देते, उसको खैरात करते, अपने लिए कुछ न नहीं रखते थे। एक रिवायत में आया है, हज़रत खैसमा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, अगर आप चाहें तो हम आपको ज़मीन के ख़जाने दे देवे, ज़मीन के ख़जानों की चाबियां दे देवे, और उससे आपके सवाब में कोई कमी नहीं होगी। क़यामत के दिन जो आपको सवाब मिलने वाला है, जो बदला मिलने वाला है, उसमें कोई कमी नहीं होगी। और अगर आप चाहें तो इस नेमत को, दुनिया की नेमत को हम आखिरत की नेमत के साथ जमा कर देवे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे अल्लाह, मैं दुनिया में नहीं लेना चाहता, मेरे लिए आखिरत में दोनों नेमत जमा कर दो। अल्लाहु अकबर। उस पर अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाई। कितनी बड़ी ऑफर हुई, कितनी बड़ी पेशकश हुई, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में गरीबी फकीरी को पसंद फरमाया। अल्लाह हमारी ज़रूरियात को इज्जत आफियत से पूरा करे, लेकिन इंसान दौलत के नशे में आकर के बहुत सी मरतबा अल्लाह को भूल जाता है। बलकद्दबू बिस्साअ वआतदना लिमन कद्दब बिस्साअति सईरा, बल्कि उन काफिरों ने तो कयामत को जुठलाया, और जिसने कयामत को जुठलाया हमने उसके लिए भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। ये लोग मरने के बाद की जिंदगी को मानते ही नहीं, कयामत को झूठा समझते हैं, इसीलिए फिक्र नहीं करते, एंड अंजाम और अंत की फिक्र नहीं होती। जी में आया बस वो करो, वो खाओ, वो पियो, और मस्त मज़े की ज़िंदगी गुजारो। अल्लाह की इबादत नहीं करनी, अल्लाह को राज़ी नहीं करना, आवारा ज़िंदगी गुजारना। अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के लिए जहन्नम की आग तैयार कर रखी है, बल्कि उन्होंने तो कयामत को झुठलाया, और जिसने कयामत को झुठलाया हमने उसके लिए भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। इदा वअतहुम मिन मकानिन बईद समिऊ लहा तगयुज़ वा ज़फ़ीरा, जब वो आग उन काफिर लोगों को दूर से देखेगी तो वो काफिर लोग उस जहन्नम के गुस्से, जोश व खरोश और चिल्लाने की आवाज़ें सुनेंगे। कयामत के मैदान के अंदर काफिर लोग जमा होंगे, जहन्नम आएगी, जहन्नम को लाया जाएगा, जहन्नम में से एक गर्दन निकलेगी। जब जहन्नम इन काफिरों को, मुजरिमों को दूर से देखेगी तो जोश में आएगी, भड़क जाएगी, गजबनाक आवाज़ निकालेगी, खौफनाक फुफाड़े मारेगी,
और बड़े बड़े बहादुरों के दिल पित्ते की तरह, बड़े बड़े बहादुरों के दिल फट जाएंगे, पित्ते पानी हो जाएंगे, ऐसी खतरनाक उसकी आवाज होगी। जैसे कि शेर भूखा हो, दूर से शिकार देख लेवे, कैसे वो चिंगारेगा, जहन्नम भी चिंगारेगी पुकारेगी। हजरत उबैद बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, तफसीर इब्न कसीर में इमाम इब्न कसीर ने ये रिवायत नकल की है कि जब जहन्नम गुस्से के मारे थर थराएगी, शोर मचाएगी, चीखेगी, पुकारेगी, जोश खरोश शुरू करेगी, तो तमाम मुकर्रफ फरिश्ते, बड़े बड़े अंबिया, नबी, पैगंबर कांपने लगेंगे। यहाँ तक के हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी अपने घुटनों पर बैठ जाएंगे, कहने लगेंगे, हे अल्लाह, मैं आज आपसे अपनी जान की हिफाजत चाहता हूँ और कुछ नहीं चाहता हूँ। ऐसी जहन्नम उस दिन भड़केगी, गुस्से में होगी, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमावे। मगरिब के बाद, फजर के बाद सलाम फिराकर 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ो। हदीस में आता है, जिसने मगरिब के बाद 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ा, उस रात में उसका इंतकाल हो गया, अल्लाह जहन्नम की आग से हिफाजत करेंगे। फजर के बाद जिसने 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ लिया, दिन में इंतकाल हो गया, अल्लाह जहन्नम की आग से उसकी हिफाजत करेंगे। वइदा उल्कु मिन्हा मकानन दयिकम मुकर्रनीन दाउ हुनालिका सुबूरा। और जब वो लोग उस जहन्नम की तंग जगह में एक जंजीर में कई कई मुजरिम लोग एक साथ बांध कर डाल दिए जाएंगे, तो उस मौके पर वो लोग मौत को पुकारेंगे। अजीब बात होगी, अजीब बात होगी। देखो भाई, हर गुनहगार के लिए जहन्नम में खास जगह है, रिजर्व जगह है, वहां डाल दिया जाएगा, फिट कर दिया जाएगा, हिल नहीं सकेगा। और एक किस्म के गुनहगारों को एक साथ सांकड़ में, जंजीर में जकड़ करके जहन्नम में डाला जाएगा। तो जैसे कि एक छोटा सा रूम हो, उसकी कैपेसिटी 10 आदमी की हो, और उसमें 30 आदमी को भर देवे, तो कैसी तंगी और तकलीफ होगी। तो जहन्नम की तंग जगह में, कम कैपेसिटी वाली जगह में ज्यादा गुनहगारों को ठोस ठोस के, दबा दबा के भर दिया जाएगा, बेचैन होंगे, बेचैन। देखो, अगर तकलीफ हो लेकिन खुली जगह में हो तो थोड़ी राहत होती है, लेकिन यहाँ तो तंग जगह में ठोंस दिया जाएगा, हाथ गर्दन में बंधे हुए होंगे, जंजीर से जकड़े हुए होंगे। और जो शैतान उनको गुमराह करता था और जिस शैतान की बात पर चलते थे, वो भी साथ में बांध दिया गया होगा। हदीस में आता है, तफसीर मजहरी में ये रिवायत मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले इबलीस को, शैतान को आग के कपड़े पहनाए जाएंगे, वो उस कपड़े को अपनी दोनों भौहों पर रखकर खींचेगा और या सबूर, हाय मेरी मौत, हाय मेरी हलाकत पुकारेगी, और उसकी औलाद उसी तरह पीछे आएगी जहन्नम का लिबास पुकार पहन करके, और सब जो है जहन्नम के कपड़े खींच के, पहन के, दबा के लाए जा रहे होंगे। जब जहन्नम के करीब आएंगे तब उस वक्त ठहरेंगे, उस वक्त उनको कहा जाएगा, ला तद्उ अल-यौम सुबूरन वाहिदा वद्उ सुबूरन कतीरा। उस वक्त उनसे कहा जाएगा, आज के दिन तुम एक मौत को मत पुकारो और तुम बहुत सारी मौतों को पुकारो। इसलिए कि मुसीबत की वजह से मौत को पुकारेंगे,
और वहां एक मुसीबत तो है नहीं, बेशुमार मुसीबतें हैं, सैकड़ों मुसीबत है, हजारों मुसीबतें हैं, गिन नहीं सकते इतनी मुसीबतें। इसलिए मुसीबत को दूर करने के लिए बेशुमार मौत मांगनी पड़ेगी। दुनिया के अंदर आदमी पर मुसीबत आती है, आपघात करता है, खुदकुशी करता है, मर जाता है। कोई समझता है कि मुसीबत खत्म हो गई, अरे भाई बड़ी मुसीबत चालू होगी मरने के बाद, खैर वो दूसरा मसला है। लेकिन कयामत के दिन काफिरों के लिए, नाफरमानों के लिए बहुत सारी तकलीफ होगी। इन तमाम तकलीफों से छुटकारा पाने के लिए उनको कहा जाएगा बहुत सारी मौतों को पुकारो, ये डांट होगी। वहां कोई को मौत नहीं आएगी, कोई मौत आने वाली है नहीं, सबको मुसीबत चालू होगी। कुल अदालिक खैरुन अम कुल अदालिक खैरुन अम जन्नतुल खुल्दिल लती वुइदल मुत्तकून कानत लहुम जज़ाउन व मसीरा। तुम उनसे कहो कि क्या ये जहन्नम का अंजाम बेहतर है या हमेशा रहने वाली जन्नत अच्छी है, जिसका मुत्तकी लोगों से वादा किया गया है, जो उनके तकवा का बदला है और जो उनके लौट करके जाने की जगह है, जो उनका आखिरी ठिकाना है। जो लोग ईमान नहीं लाए, उन्होंने कुफ्र किया, अल्लाह की नाफरमानी की, उनके लिए जहन्नम की सजा। जो ईमान लाए, जिन्होंने नेक काम किए, उनके लिए अल्लाह ताला ने आलीशान जन्नत बनाई है। और उस जन्नत में अल्लाह ताला ईमान वालों को, अल्लाह से डरने वालों को, हराम से बचने वालों को शानदार जगह अता फरमाएंगे। लहुम फीहा मा यशाउन खालिदीन काना ला रब्बिका वादम मसूला। उस जन्नत में उनके लिए हर वो चीज मिलेगी जो वो चाहेंगे, उसमें वो हमेशा रहेंगे। ये आपके रब के जिम्मे एक वादा है, जिसको पूरा करना तुम्हारे रब ने अपने फजल से अपने जिम्मे ले लिया है। वाह वाह, जन्नत में जो मांगोगे वो मिलेगा, जो मांगोगे वो मिलेगा, जो मन में आया वो मिलेगा, जो चाहोगे वो मिलेगा। और ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल और करम है कि अल्लाह ने नेमत देना, जन्नत देना अपने फजल और करम से अपने बंदों के लिए पक्का तय कर लिया है। अल्लाह के लिए कोई चीज जरूरी नहीं, कोई चीज अल्लाह के लिए कंपलसरी नहीं। लेकिन अल्लाह की बहुत बड़ी मेहरबानी कि अल्लाह अपने तकवा वाले बंदों को पक्का वादा कर रहे हैं, अपने फजल से जिम्मेदारी ले रहे हैं कि मैं अपने बंदों को जन्नत देने का जो वादा है वो पूरा करके रहूंगा। وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضَلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ। जिस कयामत के दिन वो अल्लाह ताला इन काफिरों को और जिन बुतों की अल्लाह ताला को छोड़कर इबादत करते थे उन सब को जमा करेंगे, सो अल्लाह ताला उन बुतों से फरमाएंगे, क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया था या वो खुद सही राह से भटक गए थे। कयामत के दिन अल्लाह ताला तमाम नाफरमानों को, बेईमानों को जमा करेंगे। और दुनिया में जिस बुतों की ये लोग इबादत करते थे, पूजते थे, उनको भी जमा करेंगे। और फिर अल्लाह ताला फरमाएंगे, ए बुतो बतलाओ तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया था। अरे दुनिया में लोग पीरों की पूजा करते हैं, कब्रों की इबादत करते हैं, शैतान की इबादत करते हैं, बाज लोग फरिश्तों की इबादत और पूजा पाठ करते हैं। तो जिसकी भी दुनिया में अल्लाह को छोड़कर इबादत की जाती है, तमाम को अल्लाह के सामने जमा किया जाएगा। और अल्लाह सुबहानहू व ताला पूछेंगे, अरे बुतो, अरे फरिश्तो, अरे शैतानों, बोलो
तुमने हुक्म दिया था कि तुम्हारी इबादत की जाए। तो बुत बोलेंगे, अल्लाह उनको जबान देंगे, फरिश्ते बोलेंगे, शैतान बोलेगा। और दुनिया में जिन पीरों के सामने लोग पूजा पाठ करते हैं वो भी बोलेंगे कि अल्लाह हमने इनको हमारी कब्र पर सजदा करने के लिए नहीं कहा था, हमारी इबादत करने के लिए नहीं कहा था, हमारे सामने झुकने के लिए नहीं कहा था, यही लोग हमारे सामने झुकते थे और हमारी इबादत करते थे। तो याद रखो, कयामत के दिन ये बुत और ये शैतान, फरिश्ते, पीर, दरगाह वाले सब कहेंगे, हे अल्लाह हमने इनको हमारी इबादत के लिए नहीं कहा था, ये खुद जो है जबरदस्ती हमारे सामने झुकते थे। अल्लाह सुबहानहू व तआला नाराज हो जाएंगे, अल्लाह नाराज हो जाएंगे। इसीलिए भाई, दुनिया में एक अल्लाह की इबादत करो, कयामत के दिन एक अल्लाह की इबादत काम आएगी। ये बुत और जिसकी भी अल्लाह को छोड़कर इबादत की जाती है वो कहेंगे, अल्लाह हमारी क्या मजाल कि हम आपके सिवा किसी की इबादत की दावत देवे, हरगिज ये नहीं हो सकता। قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا। तो वो बुत कहेंगे, ए अल्लाह आपकी जात तो पाक है, हमारी मजाल नहीं थी कि हम आपको छोड़कर दूसरों को मदद करने वाला यानी रफीक बना लेवे, लेकिन ऐसा हुआ आपने उनको और उनके बाप दादों को दुनिया में हर किस्म का सामान फायदा उठाने के लिए दिया, यहाँ तक कि वो आपकी याद यानी नसीहत को भुला बैठे और वो तो खुद तबाह बर्बाद होने वाले लोग थे। सुभान अल्लाह, अजीब मंजर होगा कयामत के दिन। देखो इस आयत के मजमून को ध्यान से समझो, आज अल्लाह को छोड़कर दुनिया में जिसकी भी इबादत, बंदगी, पूजा, सजदा होता है वो सब लोग कयामत के मैदान में अल्लाह को कहेंगे, ए अल्लाह हमने किसी को हमारी इबादत, हमारी पूजा, हमारी बंदगी, हमारे सामने सजदा करने की दावत नहीं दी थी, हमने उनको नहीं कहा, अल्लाह आपने इनको उनके बाप दादाओं को दुनिया की नेमत दी थी तो इनको शुक्र करना चाहिए था, ए अल्लाह आपकी इबादत करनी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने तो आपकी इबादत नहीं की, आपका शुक्र अदा नहीं किया, बल्कि इन लोगों ने तो कुफ्र का काम किया, कुफ्र करते रहे, गुनाह के काम करते रहे, गंदे काम करते रहे। तो याद रखो, आज दुनिया में तुम अल्लाह को छोड़कर जिसकी भी इबादत, बंदगी, पूजा पाठ, सिज्दा करते हो, तुम ये समझते हो कि वो तुमसे खुश हो जाएंगे और तुम्हारे काम आएंगे, ये तुम्हारी सोच गलत है, गलत है, गलत है। ये सब कयामत के दिन अल्लाह के सामने हाथ ऊंचे कर देंगे, मदद नहीं करेंगे, साथ देने के लिए तैयार नहीं होंगे और वो कहेंगे कि अल्लाह ये तो खुद हलाक होने वाले लोग हैं। आयत में सुबहानक कहा क्योंकि दुनिया में फरिश्तों की भी लोग पूजा पाठ करते हैं, नबियों की भी पूजा पाठ करते हैं, इसीलिए अल्लाह के नबी और फरिश्ते ताज्जुब से कहेंगे सुबहानक, ए अल्लाह हम तो आपके बंदे, फरिश्ते और नबी मासूम, वो कभी गुनाह नहीं कर सकते, और पत्थर, दरख, लकड़ी, अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में कोई कुदरत ही नहीं दी है, कोई ताकत ही नहीं दी है, फिर वो कैसे दूसरे को गुमराह कर सकते हैं, इसीलिए वो ताज्जुब में यही बात कहेंगे। तो उनको इस बात पर ताज्जुब होगा कि हमारे मुतालिक ऐसी बात कही जा रही है
हालांकि हम तो दुनिया में हर वक्त अल्लाह के जिक्र में कौन फरिश्ते नबी हर वक्त अल्लाह के जिक्र में रहने वाले, लेकिन लोग जबरदस्ती उनकी इबादत करते हैं तो कयामत के दिन वो लोग ना कह देंगे, कह देंगे अल्लाह हमने इनको इबादत के लिए कहा नहीं था। فَقَدْ كَذَّبُوكُمْ بِمَا تَقُولُونَ فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا وَمَنْ يَظْلِمْ مِنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا। अल्लाह ताला फरमाएंगे ये काफिरो ये नाफरमानो बेईमानो जो बात तुम कहा करते थे उसमें तो खुद तुम्हारे बनाए हुए इन माबूदों ने ही तुमको जुटला दिया, अब तो तुम खुद अजाब को टाल नहीं सकते हो और न तो तुम एक दूसरे की मदद कर सकते हो और न किसी की मदद तुम हासिल कर सकते हो, और जो आदमी तुम में से जुल्म यानी शिर्क करता है हम उसको बड़ा अजाब चखाएंगे। अजीब बात, अल्लाह ताला फरमाएंगे इन नाफरमानों को बेईमानों को जो अल्लाह के सिवा दूसरों की इबादत करते हैं उनको, लो तुम्हारे इन बुतों ने माबूदों ने तुमको तुम्हारी सब बातों में झूठा ठहरा दिया और आज तुम्हारा साथ नहीं दे रहे, इसीलिए तुम्हारे ऊपर गुनाह पक्का हो गया, अब अजाब है तुम्हारे लिए, तुम खुद अपने ऊपर से अजाब को टाल नहीं सकते और तुम्हारी हेल्प और मदद भी नहीं होगी। दुनिया में किस्म किस्म के हेल्प लाइन है, कयामत के दिन कोई हेल्प लाइन नहीं होगी, कोई मदद करने वाला नहीं होगा। और जिसने भी जुल्म किया शिर्क किया अल्लाह की तरफ से उसको बड़ा अजाब दिया जाएगा, बड़ा अजाब चखाया जाएगा। وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले जितने भी रसूल भेजे वो तो यकीनन खाना भी खाते थे और बाजारों में चलते फिरते भी थे, और हमने तुम लोगों को एक दूसरे की आजमाइश का जरिया बनाया है, तो बताओ क्या तुम सब्र करोगे, और तुम्हारे रब तो हर हर चीज को देखने वाले हैं। असल में ये काफिर लोग क्या कहते थे कि नबी को खाना पीना नहीं चाहिए, नबी तो फरिश्ते जैसे रहना चाहिए। अरे कैसी बातें करते, नबी भी इंसान है, नबी भी बशर है, नबी को भी खाने पीने का तकाजा होता है, नबी को भी भूख लगती है, नबी को भी प्यास लगती है, तो अब अगर नबी खावे पीवे तो उसकी वजह से क्या इशारा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के जितने भी नबी आए तमाम नबी ने खाया पिया, तमाम नबी ने अपनी जरूरत पूरी की, लिहाजा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे पीवे तो उसमें तुमको क्या वांदा, तुमको क्या इश्काल, तुमको क्या फितना खड़ा करने की जरूरत। देख लो भाई ये भी इंसान है, नबी है, नूरानी नबी है, लेकिन इंसान भी है, खाएंगे जरूरत के लिए बाजार में जाएंगे, ईमान की दावत देने के लिए बाजार में जाएंगे, तो ये चीज कोई सवाल और इश्काल की नहीं है। हर जमाने के नबी खाया पिया, शादी की वक्त आया तो बीमार भी हुए, तंदुरुस्त भी हो गए, अल्लाह ने तंदुरुस्ती भी दी। और याद रखो इस दुनिया में अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को इक्वल बराबर सराबर नहीं बनाया, अल्लाह चाहते तो तमाम इंसानों को बराबर मालदार बनाते, तमाम को तंदुरुस्त रखते, कोई बीमार नहीं होता, सब इज्जत वाले होते, कोई नीचे दर्जे का नहीं होता, कोई गरीब नहीं होता, कोई कमजोर नहीं होता, तो फिर याद रखो तुम्हारे घर काम करने कौन आता, बोलो कौन काम करने आता, तुम्हारी जरूरत कैसे पूरी होती, ये अल्लाह का एहसान मानो
किसी को गरीब बनाया, किसी को मालदार बनाया, किसी को ताकत वाला बनाया, किसी को कमज़ोर बनाया, किसी को तंदुरुस्त बनाया, किसी को बीमार बनाया, किसी को इज्जत वाला बनाया, किसी को गुमनाम बनाया। हर एक के लिए अल्लाह का इम्तिहान है। गरीब अल्लाह का शुक्र अदा, मालदार अल्लाह का शुक्र करे, गरीब सब्र करे। मालदार की मालदारी शुक्र की परीक्षा है, इम्तिहान है। गरीब की गरीबी सब्र का इम्तिहान है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारी नज़र किसी ऐसे आदमी पर पड़े जो माल में दौलत में तुमसे ज़्यादा है, तंदुरुस्ती में ताकत में इज्जत में तुमसे बड़ा है, तो फौरन ऐसे लोगों पर नज़र करो जो तुम में से ऐसी चीज़ों में तुमसे कम दर्जे के हो, नीचे हो, ताकि हसद का गुनाह भी ना होए और तुम्हारी इस हालत पर तुम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। कितनी बड़ी प्यारी बात मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दी। किसी मालदार को देखो तो गरीब को भी देखो, तंदुरुस्त को देखो, बीमार को भी देखो, ताकि अल्लाह का शुक्र अदा करो। और जो है शुक्र करने की तुम्हारे अंदर आदत पड़े। मालदार मालदारी की वजह से गुरूर में ना आ जावे, घमंड में ना आ जावे, और गरीब लोग हसद में ना आ जावे। इसीलिए हर एक के लिए अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। अल्लाह ताला हम सबको आफियत से रखे, राहत के अंदर रखे, तंदुरुस्ती के अंदर रखे, खैरियत के अंदर रखे, और अल्लाह ताला हम सबको दुनिया आखिरत की सआदत और इज्जतों से मालामाल फरमावे। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।